ऑटो रोका ई मोबिलिटी के पास इलेक्ट्रिक स्कूटर से रिलेटेड सारे स्पेयर पार्ट्स मिल जाते हैं दोस्तों। ऑल इंडिया डिलीवरी भी अवेलेबल है। आप लोग वीडियो में दिए गए नंबर पे कॉल करो या व्हाट्सएप करो, आपकी चॉइस है दोस्तों। आप वहीं से इंक्वायरी कर सकते हो, खाली इंक्वायरी भी कर सकते हो। पसंद आ जाए प्रोडक्ट तो ऑर्डर भी कर सकते हो। ये देखिए चार्जर है, आप लेड एसिड बैटरी का चार्जर है, चाहे 60 वोल्ट हो, 72 वोल्ट हो लेड एसिड, या फिर आपका 48 वोल्ट हो, सबके चार्जर मिलेंगे। लिथियम आयन बैटरी भी मिलेगी और चार्जर भी मिल जाएंगे। प्लास्टिक पार्ट, मोटर, बैटरी, कंट्रोलर, हब मोटर, ई रिक्शा के स्पेयर पार्ट्स ऑटो रोका ई मोबिलिटी के पास सारे इलेक्ट्रिक रिक्शा और इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के स्पेयर पार्ट मिल जाएंगे दोस्तों। बेझिझक ऑर्डर लगाइए और ट्रस्टेड डिलीवरी पाइए, घर बैठे ही पाइए, जहां चाहिए वहां पाइए। धन्यवाद दोस्तों।